Let's see now the analysis table. This is for particulars, this is for x, and that is for y. Right? So what we do, interesting capital abhi tak nahi diya, to ab de dijiye. This is for x, this is for y. Right? Interesting capital already calculated, debtor credit columns. I'm repeating the question is basically in your book is not a past adjustment, but I am making it as past adjustment. Right? So interesting capital 73,750, 56,875. फिर आपको समझाया हुआ है पुराना प्रॉफिट जो गलत डिस्ट्रीब्यूट हो गया है वो वापस ले लीजिए. सो द रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट वॉज 5 lakh. And we distributed it before charging this interest on capital. So that I am going to take back 5 lakh into 3/5 into 2/5. So wrongly distributed profit is now to be debited. Wrongly distributed profit rupees 5 lakh is now to be debited. So 1 se 3 lakh वापस ले लीजिए, दूसरे से 2 lakh वापस ले लीजिए. And when we take back the money from the partners, we just debit them. So I am taking back 3 lakh from X. I am taking back 2 lakh from Y. Right? Now I will be calculating my own profit. Correct. Correct profit में पहले interest को add करिए. 73,750, 56,875. This is 5, this is 2, this is 16, this is 10, and this is 1,30,000. Yes. So we have the profit after deduction of this. Check it once again. 73,000, 56,000. Yes, done. So after deducting this grand total from 5 lakh, you will be having the profit 3,69,375. This you are supposed to divide in 3/5 and 2/5. Okay? Correct or adjusted profit is now to be debited. Adjusted profit. Sahi wala profit jab main divide karti hu to pehle ko milega 2,21,625 aur dusre ko milega 1,47,750. Three lakh is greater. Debit side is greater. It means the X is going to be debited in the entry. Find out the difference. Let me write the difference over here. From 3 lakh, what we are supposed to deduct? From 3 lakh, we are supposed to deduct 2,95,375. This is 5. This is 2. Hereby it is 9. So this is 6. Hereby also it is 9. This is 4,4,625. 4,625 से X debit होगा. अगर same amount से Y credit हो जाता है, so our question is correct. So hereby it is 2 lakh. यहाँ पे credit side बड़ी होगी भाई. 5, 2, 15, 14. Right? So carry हुआ था, this is 6. 2 lakh में से 2,04,026 minus करेंगे तो credit side is greater. So आपकी adjustment entry बनी. Let me write it here. X current account debited to Y is current account, because first case I assume that is of your when the capitals are fixed. So entry करिए. X current account is to be debited to Y is current account with rupees 4,625. With rupees 4,625. Being an adjustment entry passed for the omission of interest on capital, right? So this was your first case. Now let me proceed to the second case where the capitals are fluctuating, right?
Yes, students. See, the second case when the capitals are fixed. So write on the closing capital whatever he is giving me in the question. Closing capital tak same rahega. Right? We have closing capitals 10 lakh and 12 lakh 50,000 when the capitals are fluctuating. ठीक है, ऊपर हेडिंग बनाइए कैलकुलेशन ऑफ ओपनिंग कैप प्रिपेयर द कॉलम्स दिस इज फॉर एक्स दिस इज फॉर वाई राइट इन द क्लोजिंग कैपिटल उसके बाद क्या क्या करते हैं ड्रॉइंग्स को ऐड करते हो सो आई हैव इन द क्वेश्चन ड्रॉइंग्स आई हैव इन द क्वेश्चन एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस बट माइंड वन थिंग इन दिस केस व्हेन द कैपिटल्स आर फ्लक्चुएटिंग तो ड्रॉइंग्स विल बी ऑफ टू टाइप्स बोथ द ड्रॉइंग्स वी नेवर डिफरेंशिएट हियर व्हेन द कैपिटल्स आर फ्लक्चुएटिंग ऑल टाइप्स ऑफ ड्रॉइंग्स वी जस्ट कंसीडर राइट सो क्लोजिंग कैपिटल्स आर दैट इज 10 लाख 12 लाख 50,000 राइट ऐड ड्रॉइंग्स दोनों तरह की ड्रॉइंग्स चेक करिए और अभी ऐड कर लेते हैं एक्स ने 5 लाख एक बार विड्रॉ किया और नीचे 2.5 लाख दे रखा एक्स की टोटल ड्रॉइंग 7.5 लाख है भाई ऐड करिए आप चाहो तो बुक की तरह दोनों ड्रॉइंग्स को अलग अलग लिख सकते हो ड्रॉइंग्स आउट ऑफ कैपिटल ड्रॉइंग्स आउट ऑफ प्रॉफिट राइट सो इट डिपेंड्स अपॉन यू व्हाट अबाउट वाइज ड्रॉइंग 125 एंड 125 उसने पहले विड्रॉ किया Only 125 और नीचे दे रखा है फिर 125 इट मींस कि 250 दोनों तरह की ड्रॉइंग्स आउट ऑफ कैपिटल भी 125 पे आउट ऑफ प्रॉफिट भी 125 पे ऐड देम अप देन एडिशनल कैपिटल भी डिडक्ट ये 15 लाख बन जाएगा राइट लेस एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस एक का मेरे को याद है 625 था और दूसरे का एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस 250 है इसका 250 माइनस करिए इसका 625 माइनस करिए इसका 250 माइनस किया तो इट कम्स टू मी 15 लाख 6 लाख माइनस करती तो 9 लाख होता 25,000 और माइनस करना 875 यहां तक क्लियर होना चाहिए सबको ठीक है अभी भी बात पूरी नहीं बनी बिकॉज प्रॉफिट इज बीइंग गिवन इन द क्वेश्चन एंड प्रॉफिट इज 5 लाख सो दैट प्रॉफिट वाज रॉन्गली डिस्ट्रीब्यूटेड And in order to calculate opening capital, profit is always being deducted. So that will be 3 lakh and 2 lakh deducted. Less profit. This is 3 lakh and 2 lakh, right? Now we have the opening capital. And what do you find? Opening capital in case of fluctuating case and in case of fixed capital case, that is totally different. So here it comes. That is 12 lakh. Here it comes. 6,75,000 अभी भी क्वेश्चन कहां खत्म हुआ है उसने तो मेरे से पूछा है कि इसके ऊपर इंटरेस्ट एंड कैपिटल कैलकुलेट करो सो इन ऑर्डर टू कैलकुलेट इंटरेस्ट एंड कैपिटल ऊपर लिखिए कैलकुलेशन ऑफ इसका पास्ट इन्वेस्टमेंट आप खुद करोगे कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट ऑन एक्स कैपिटल हिज ओपनिंग कैपिटल वाज 12 लाख उसके बाद अगली चेंज कब हुई थी मेधा जी एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस कब हुई थी एडिशनल कैपिटल ही इंट्रोड्यूस ऑन फर्स्ट मई को 2.5 लाख ही लेके आया था और फिर 1 अक्टूबर को इसने विड्रॉ किया था और विड्रॉल है भाई 5 लाख आई थिंक ठीक है जी चलिए क्या सिखाया था उस दिन 12 लाख के ऊपर सी द बोर्ड यस नाउ जस्ट क्लियर 12 लाख के ऊपर एक महीने का लगेगा बिकॉज नेक्स्ट चेंज इज ऑन फर्स्ट मई सो 12 लाख के ऊपर कितने परसेंट कैलकुलेट करते हैं हम लोग 6% × 6% × 1/12 Right, this is 2, this is 6,
6000 बना, राइट। अब कैपिटल कितनी होगी, बिकॉज ही इज इंट्रोड्यूसिंग, दिस इज प्लस। अब कैपिटल होगी 14.5 लाख, इसके ऊपर निकालेंगे 14,50,000 इंटू 6% इंटू अगला 5 months का कैलकुलेट करो, मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, क्योंकि 1 अक्टूबर को तो चेंज हो गई, सो दिस यू विल बी कैलकुलेटिंग फॉर 5 months। देन 14.5 लाख चल रहा है, 5 लाख बीच में से माइनस कर दीजिए, अब आएगा 9.5 लाख, ठीक है। 9.5 लाख के ऊपर 6% इंटू वॉट, हाउ मेनी मंथ, 6 months, ठीक है जी। सो दिस यू कैन कैलकुलेट एंड यू विल बी हैविंग द सेम टोटल एज गिवन इन योर बुक, सेम यू विल बी डूइंग विद बाय टेकिंग दिस 6,75,000 एज द ओपनिंग कैपिटल। देन ही विथड्रॉज फर्स्ट, आई थिंक 125 ही इज विथड्रॉइंग, राइट। तो फर्स्ट मे को 125 माइनस कर देना, आपका बन जाएगा 550 के ऊपर 5 महीनों का लगेगा। देन ही इज इंट्रोड्यूसिंग 625, राइट, 625 ही वॉज इंट्रोड्यूसिंग, यस 550 में 625 ऐड करके, then you will be calculating for the next 6 months, right? So like that way you need to proceed. Then you will be doing it for past adjustment. So question is very complicated. अगर आएगा तो 6 नंबर में आएगा, right? So overall we introduce in this case interest and capital, but we make it as of past adjustment. Any doubt to anyone you may ask. Any doubt to anyone you may ask. Yes, बेटे पहले गारंटी का मीनिंग समझिए, गारंटी मीन्स एश्योरेंस। कई बार आपने सुना होगा वो बैंक से लोन लेने गया तो बैंक ने गारंटर मांगा, गारंटर का मतलब है एश्योरेंस, कल को बैंक का लोन अगर मेन बॉरोअर नहीं वापस करता तो जिसने गारंटी दी है उसकी लायबिलिटी बने। सिमिलरली इन आर फर्म वन ऑफ द पार्टनर मे गिव द एश्योरेंस टू एनी ऑफ द न्यू पार्टनर और टू एनी ऑफ द एग्जिस्टिंग पार्टनर अबाउट द मिनिमम अमाउंट ऑफ प्रॉफिट, एश्योरेंस, assurance of minimum profit to be given, profit to be given. Like A ne B ko guarantee di, I am taking an example, in my firm I have 3 partners, right, and A gave guarantee to B ki tera profit kabhi bhi main 50,000 se kam nahi hone dunga, to yahan pe guarantee ka case bana by one partner to another, C ne koi guarantee nahi, ठीक है। अब मान लो जब मैं बी के प्रॉफिट की कैलकुलेशन करती हूँ तो दैट कम्स टू मी 45,000, सो हमने तो उसे गारंटी दी है, ए ने उसे गारंटी दी है कि वो तो 50,000 उसे प्रॉफिट देगा ही हर बार फर्म में से, तो 5,000 जो डिफरेंस है दैट 5,000 वी विल बी कॉलिंग डेफिशिएंसी, इन दिस प्रॉफिट वी विल बी कॉलिंग इट डेफिशिएंसी, एंड दैट डेफिशिएंसी इज टू बी मेट बाय ए। तो ए का ओरिजिनल प्रॉफिट मान लो 70,000 आता है और 5,000 डेफिशिएंसी ही विल बी कंपनसेटिंग टू बी, इट मींस कि ए में से माइनस करेंगे वो 5,000 और बी में वो 5,000 क्या करेंगे, ऐड करेंगे, क्योंकि बी को तो हमने गारंटी दे रखी है, तो बी का 45 से बढ़ के 50,000 हो जाएगा। वी आर फुलफिलिंग आवर प्रॉमिस, मतलब ए इज फुलफिलिंग हिज प्रॉमिस, और ए का 70,000 प्रॉफिट बन रहा था उसके प्रॉफिट में से माइनस कर दें। सो दिस इज द फर्स्ट केस आई टोल्ड यू अबाउट गारंटी बाय वन पार्टनर टू अनदर। समटाइम्स व्हाट हैपेंस, B और C मिलके गारंटी का, सॉरी A और C मिलके गारंटी करते हैं। चलो एक और एग्जांपल, P, Q एंड R, Q को गारंटी दी P और R दोनों ने, सो दिस गारंटी वी विल बी कॉलिंग गारंटी बीइंग गिवन बाय फर्म। फर्म मींस ऑल द रिमेनिंग पार्टनर आर गिविंग गारंटी टू वन ऑफ द पार्टनर, ठीक है। तो P और R ने Q को गारंटी दी कि तेरा प्रॉफिट कभी भी हम 50,000 से कम नहीं होने देंगे, मान लो उसका प्रॉफिट 40,000 आता है, ठीक है, सो देयर इज अ डेफिशिएंसी ऑफ 10,000, दैट 10,000 डेफिशिएंसी पी और आर दे विल बी मीटिंग इन देयर ओन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, और समटाइम्स द डेफिशिएंसी टू बी मेट इन व्हिच रेशियो दैट इज बीइंग गिवन इन द क्वेश्चन। लाइक उन्होंने कह दिया 2:1 में, 2:3 में डेफिशिएंसी इज टू बी मेट बाय पी एंड आर इज गिवन इन द क्वेश्चन। मान लो नहीं दे रखा तो सोचो जरा, जरा ये रेशियो है 3:2, 2:1, राइट, P, Q और R की रेशियो है, Q को गारंटी दी, P और R ने अगर खुद कुछ नहीं बोला तो Q का शेयर हाइड कर लीजिए, P और R 1:3 में क्या करेंगे, कंपनसेशन करेंगे 1:3, इट मींस कि इस केस में 7500 कौन देगा, P, और 4500 कौन देगा, R, 10,000 क्योंकि डेफिशिएंसी थी। इफ नथिंग इज मेंशन वी विल बी हाइडिंग द
गारंटीड पार्टनर शेयर, और आफ्टर हाइडिंग दैट गारंटीड पार्टनर शेयर, पी और आर की रेशियो कितनी बनती है? 3:1. Sometimes it can be given by one partner to another. Sometimes it may be given by firm to one partner, and sometimes it can be given by one partner to firm. उलट भी हो सकता है, like firm को गारंटी दी एक partner ने, L, M और N, मेरे पास तीन partners हैं, for example. L कहता है मैं firm को गारंटी देता हूँ कि मैं हर साल उसे 25,000 का profit कमा के दूँ. I will be earning 25,000 profit for the firm. एक ही question है ऐसा हमारा CAS वाला. तो CAS के केस में N कहता है कि मेरे CA की प्रैक्टिस करते इतने साल हो गए हैं, इतनी मेरी प्रैक्टिस हो गई है कि मैं इतनी फीस तो फर्म को मिनिमम अर्न करके दूंगा. जब हमने एक्चुअल कैलकुलेट किया तो एक्चुअल फी अर्न बाय N comes to us 18,000. तो N ने तो गारंटी दी हुई है फर्म को कि वो 25,000 कमा के देगा. सो नाउ देयर इज अ डेफिशिएंसी ऑफ 7,000 which is to be met by N. जो N ने फर्म को कंपनसेशन देनी है उस केस में एंट्री होगी N's कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू P&L अप्रोप्रिएशन अकाउंट. तो आप P&L अप्रोप्रिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड पे 7,000 लिख दोगे क्योंकि फर्म को गारंटी दी हुई थी N ने. अब यहाँ पे जो कंपनसेशन करनी है, लाइक A ने कंपनसेशन देनी है B को, तब एंट्री होगी जिसने कंपनसेशन देनी है उसे डेबिट करिए, जिसे मिलनी है उसे क्रेडिट करिए. तो यहाँ पे एंट्री हुई A's कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू बी कैपिटल अकाउंट. यहाँ पे पी और आर ने क्यू को गारंटी दी तो यहाँ पे एंट्री हुई पी कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, आर कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू क्यू कैपिटल. इफ द कैपिटल्स आर फिक्स्ड, केस फिर से वही रहेगा, तो हम करंट अकाउंट डेबिट कर देंगे और करंट अकाउंट क्रेडिट कर देंगे. सो हूसोएवर इज गिविंग दैट पार्टनर वी विल बी कॉलिंग सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, एंड हूसोएवर इज गेटिंग द गारंटी दैट पार्टनर वी विल बी कॉलिंग गेनिंग पार्टनर. ठीक है, तो जिससे हम लोगों ने लेना है उनकी कैपिटल या करंट अकाउंट को डेबिट कर दीजिएगा, और जिसको मिलना है पैसा उसे हम क्या कर देंगे, क्रेडिट. सो ओवरऑल आई टोल्ड यू अबाउट थ्री केसेस ऑफ गारंटी. लेट मी राइट इट हियर. तीन ही केसेस हैं हमारे सिलेबस में, एंड समटाइम्स व्हाट हैपेंस, ए और बी आर द ओल्ड पार्टनर एंड एनी वन ऑफ द पार्टनर दे आर एडमिटिंग न्यू पार्टनर दे आर एडमिटिंग. तो नए पार्टनर को मेरे पुराने पार्टनर भी गारंटी दे सकते हैं, तब केस क्या होगा वी विल डिस्कस विद द हेल्प ऑफ इलस्ट्रेशन. राइट, फर्स्ट केस, गारंटी बाय वन पार्टनर टू अनदर. हाउ कम दे आर कमिंग, प्लस वन क्लास कैसे आ रही है मेरी? यस, गिवन by one partner to another, partner to another, then by firm to one partner. Firm का मतलब combination of all other partners, whosoever are remaining partners. Like अगर तीन partners हैं तो तीनों में से एक को guarantee बाकी दो देंगे, right? So this is for what, by firm to one of the partner. And अगला केस क्या था, by one partner to the firm, by one partner to the firm. तीन या चार नंबर में क्वेश्चन गारंटी का आ सकता है. ओवरऑल चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इंपॉर्टेंट है, प्रिपरेशन ऑफ पीएनएल अप्रोप्रिएशन इंपॉर्टेंट है, एंड देन पास्ट एडजस्टमेंट इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड द लास्ट टॉपिक इन इटसेल्फ इज इंपॉर्टेंट. एमसीक्यू आ सकता है, कोई भी कैलकुलेशन बेस्ड ब्लैंक फिल करवा सकता है. इन एनी वे ही मे आस्क, राइट, ही मे आस्क हाउ द डेफिशिएंसी इज बीइंग मेट इफ नथिंग इज मेंशन. सो दैट इज बीइंग मेट बाय द पार्टनर्स, रिमेनिंग पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो, एंड समटाइम्स डेफिशिएंसी इज टू बी मेट इन द गिवन रेशियो, एंड दैट क्वेश्चन में उसने मेंशन किया होगा, राइट. सो लेट्स प्रोसीड विद द इलस्ट्रेशन रिलेटेड टू गारंटी. And here we go with 51st illustration. Right? 51st illustration में आ चाहिए. Yes, दो terms हैं आपकी book में लिखी हैं, मैं वो भी clarify करूंगी. The persons who gives the guarantee in your book, he is calling them guaranteeing partners. And the person to whom the guarantee is being given, that partner is named as guaranteed partner. जिन्होंने गारंटी दी है उन्हें गारंटीइंग पार्टनर बोलेंगे,
मीन सैक्रिफाइसिंग पार्टनर, और जिसको गारंटी मिली है उसे गारंटीड पार्टनर बोलेंगे, एंड ही हैज मेंशनड इट इन योर बुक. ऑन चार्जिंग डेफिशिएंसी टू गारंटिंग पार्टनर, गारंटिंग पार्टनर्स आर टू बी डेबिटेड एंड द गारंटीड पार्टनर इज टू बी क्रेडिटेड. लाइक मैंने बोला था ए ने बी को गारंटी दी, सो ए इज गारंटिंग पार्टनर एंड बी इज गारंटीड पार्टनर, राइट. सो दिस टर्म यू शुड बी फेमिलियर विद. उलट मत बोलना, जिसको गारंटी मिली वो ईडी के साथ लिखना है और जिन्होंने गारंटी दी उनको आईएनजी के साथ लिखना है. सो दिस टर्म यू हैव टू, दीज टू टर्म्स यू हैव टू लर्न. नाउ लेट्स रीड 51st इलस्ट्रेशन. रीड द स्टेटमेंट वंस अगेन. आई विल बी राइटिंग द नेम्स ऑफ द पार्टनर. आई विल बी राइटिंग देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो पहला केस उसको एक पार्टनर का बनाना चाहिए. लेट्स सी, एक पार्टनर जब दूसरे पार्टनर को गारंटी देता है, लेट्स सी how we proceeded in your book. So this is 51st illustration, students. In 51st illustration, he is giving me two partners, that is A is to B is to C, and their profit sharing ratio is 4/7, 2/7, and 1/7, right? It is provided that C is sure. और मैं सी को जब गारंटीड पार्टनर को हमेशा सर्कल किया करूंगी क्वेश्चन, इसको गारंटी मिली है, ठीक है. सो सी इज गिविंग गारंटी कि इसका प्रॉफिट कभी भी हम कम नहीं होने देंगे, या आई शुड राइट इट हियर, विल बी ग्रेटर देन और इक्वल टू, कम नहीं होगा, ठीक है. या तो करीब 7,500 होगा या उससे ज्यादा हो, राइट. प्रॉफिट आया 1,57,500. सो लेट्स डिवाइड इट. पहले सी का ओरिजिनल प्रॉफिट निकालो, 2/7, और दिस इज 1/7. जब हम लोगों ने सी का प्रॉफिट निकाला भाई, सो सी का प्रॉफिट आया, सी इज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट, आई जस्ट वांट टू सी फ्रॉम योर बुक. सो सी का आ रहा है 22,500, ठीक है जी. और हमारे सेकंड वाले पार्टनर का आ रहा है 45,000, और हमारे फर्स्ट वाले पार्टनर का आ रहा है 90,000, ठीक है जी. अब खुद कुछ नहीं कहा, सी को गारंटी दी है, जब कुछ नहीं कहा तो आई विल बी अस्यूमिंग बोथ ए एंड बी गेव द गारंटी. इट मींस इट इज अ केस व्हेन फर्म गिव्स द गारंटी टू वन ऑफ द पार्टनर, राइट. तो सी को हाइड करिए, पहले तो सी की डेफिशिएंसी कैलकुलेट करिए. सी को प्रॉमिस किया था 37,500 देने का, सो डेफिशिएंसी आई, डेफिशिएंसी इन सी इज श्योर. ऑरली कैलकुलेट कर लीजिए, 37,500 में से 22,500 माइनस किया, तो इट कम्स टू मी 15,000. खुद कुछ नहीं कहता तो क्या करते हैं हम लोग, वी हाइड द शेयर ऑफ गारंटीड पार्टनर, तो रेशियो बनेगी 4:2. 4:2 में ए और बी बेयर करेंगे. अगर मैं इसको रिड्यूस कर दूं तो ये बनेगा 2:1. इट मींस कि 15,000 इज टू बी मेट इन द रेशियो ऑफ 2:1. वेरी इजी कॉन्सेप्ट, 2:1 मतलब 2/3. 10,000 कौन देगा ए और 5,000 कौन देगा बी. इसका 15,000 का ही तो गैप था, इसकी कंपनसेशन तो हो गई. अब ए का शेयर कितना रह गया, लेस कंपनसेशन गिवन, इसका रह गया 80, ठीक है. इसने 5,000 दिया, लेस कंपनसेशन गिवन, इसका रह गया 40. इसमें 10,000 ए ने दिया और 5,000 बी ने दिया, लिखेंगे डेफिशिएंसी मेट बाय ए प्लस डेफिशिएंसी मेट बाय बी. सो इसका तो कुल मिला के हमारा प्रॉमिस फुलफिल हो गया. वी आर एट प्रेजेंट giving him 37,500. If somebody asks you the entry in this question, then entry will be A is capital account debited with rupees 10,000, B is capital account debited with rupees 5,000, to what to C is capital, that is 15,000, right? अब हम लोगों से क्या पूछा है, he asked us to prepare P&L appropriation account in this question. So let's prepare. जो सारा वर्किंग नोट्स में शो किया है वो सारा P&L appropriation account में we will be showing to the examiner. By net profit brought down, ऐसे start किया करते थे भाई, to A's profit, या to profit transfer to A's capital, to A's capital, कितना आया था 90, minus deficiency met, या minus compensation given, that is 10,000, so A का कुल मिला के 80 बचा, to B's capital, उसका आया था 45,000 माइनस डेफिशिएंसी मैट, तो उसका कुल मिला के 40,000 बचा. अगर दोनों में से माइनस हुआ है तो सी में ऐड होगा. टू सी इज कैपिटल,
ओरिजिनली उसका कितना आया था 22,500 प्लस डेफिशिएंसी मेट बाय ए प्लस डेफिशिएंसी मेट बाय आपने वर्डिंग लिखनी है बाय बी सो इसका कुल मिला के हमारी प्रॉमिस वाली अमाउंट आ गई जब आप तीनों का एडिशन करोगे यू विल फाइंड द सेम फूड 57,500 सिंपलेस्ट केस नथिंग इज मेंशनड हु इज गोइंग टू bear the deficiency if nothing is mentioned all the remaining partners so this question can be of four partners even right ek ko guarantee thi to tino mein fir kya karna tha divide but after hiding your how we have to get the ratio in which ratio they are going to meet that deficiency in which ratio they are going to compensate to the guaranteed partner so we will be hiding the guaranteed partner shares and whatever is remaining that ratio we will take and sometimes he himself will give in the question that in which ratio the deficiency is to be met by the remaining partners right so this is the simplest case we did today any doubt to anyone you may ask